સાથે જ આ સ્કૂલમાં એક કેરિયર મેળામાં ઉપસ્થિત રહી અને વિદ્યાર્થીઓનું પ્રોત્સાહન પૂરું પાડ્યું છે બાળ શિક્ષણ સમિતિ સંચાલિત આ વડોદરાની નામાંકિત સીબીએસસી શાળા આનંદ વિદ્યા વિહાર ખાતે આજે ડોક્ટર ગીતિકા મદન પટેલ એમની અધ્યક્ષતા હેઠળ કારકિર્દી મેળાની શરૂઆત થઈ સવારે સાડા આઠ વાગે દર વર્ષની જેમ આ સળંગ અને સતત સફળ એવું ત્રીજું કારકિર્દી મેળો જે છે તેનું આયોજન આનંદ વિદ્યાવિહાર દ્વારા કરવામાં આવ્યો આની અંદર વિદ્યાર્થીઓ અલગ અલગ હ્યુમેનિટીઝ કોમર્સ અને સાયન્સના અલગ અલગ ક્ષેત્રોને પસંદ કરી એની અંદર વધારે નિપુણતા કેળવી અને શું શું એના ગેટવે છે કઈ રીતે આગળ વધારી શકાય કરિયર તરીકે એ બધી જ વસ્તુઓની ખૂબ જ ઝીણવટભરી માહિતી આપી આ માટે શાળાના આચાર્ય શ્રીમતી પૂર્ણિમા મેડમનો ખૂબ ખૂબ અમને સહકાર સાંપડ્યો અને સાથે સાથે મારી ડાબી બાજુમાં અમારી શાળાના એવા પ્રસિદ્ધ ખાસ કહીએ કે સાયકોલોજી એ ક્ષેત્ર અને ખાસ કરીને કાઉન્સિલિંગ ક્ષેત્રના નિપુણ એવા કલ્પનાબેન ક્ષત્રિય અને સાઈટ પર મારી જમણી બાજુ અમારા રૂતા મેડમ વ્યાસ જે સાયકોલોજી સબ્જેક્ટ ભણાવે છે આ બંને મારા સહકર્મચારીઓ છે એમનો ખૂબ ખૂબ આ કારકિર્દી મેળાને સફળ બનાવવા માટે એમનો મને પૂરેપૂરો સહયોગ મળ્યો છે અને આશા છે કે આવનારા વર્ષોમાં પણ અમે વધુને વધુ શિખરો એવી રીતના સર કરતા જઈશું आज यहाँ आमंत्रण यानी करियर मेला आयोजित किया गया है ये तीसरी बार है जब हमने ये आयोजित किया है हर साल एक बार हम आयोजित करते हैं इसके तहत इस प्रोग्राम के तहत आ, कक्षा नौ और कक्षा ग्यारहवीं के बच्चे जो हैं अलग अलग करियर चॉइसेस के बारे में करियर आ, स्ट्रीम्स के बारे में एक्सप्लोर करते हैं और उसको उसके बारे में पेरेंट्स को या विजिटर्स को बताते हैं लेकिन इसका जो रिसर्च है वो थोड़ा अलग तरीके से होता है बच्चे आपको बताते हैं कि अगर आपको ये बनना है तो आपको मास्टर्स में क्या चाहिए या आपको ग्रेजुएशन में क्या चाहिए और उसके पीछे इलेवन ट्वेल्थ में क्या चाहिए इसमें कितने पैसे लगेंगे कौन से कॉलेज में आपको जाना चाहिए आपका फ़ीस क्या हो, होगा लगभग फ़ीस भी अगर आपको कम चाहिए तो कौन से कॉलेज में जाना चाहिए और इसके लिए क्या सब्जेक्ट्स लेने चाहिए और इस फील्ड में कितने पैसे आप कमा सकते हैं क्योंकि हर व्यक्ति जो है नौकरी अलग मकसद से करता है तो उसके उसके मुताबिक उसका जो नज़रिया पूरा बदल जाता है तो ये बच्चे ये सारे पॉइंट्स ऑफ व्यू यानी दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए इस प्रेजेंटेशन की तैयारी करते हैं और बहुत अच्छी तरह तरह से उन्होंने ये पिछले तीन साल से मैं देख रही हूँ बहुत अच्छा काम करते हैं इस बार भी उन्होंने जैसे इंजीनियरिंग के अलग फील्ड्स हैं मेडिसिन के अलग फील्ड्स हैं लेकिन ना केवल इंजीनियरिंग या मेडिसिन यू डिज़ाइनिंग यू नो डिज़ाइनिंग क्योंकि डिज़ाइनिंग आजकल अपकमिंग फील्ड है और उसके अलावा पूरा कॉमर्स का फील्ड जो है जैसे कॉस्ट एंड फाइनेंशियल अकाउंटिंग सी ए ए बैंकिंग इवन स्टॉक ब्रोकिंग ये सब चीज़ों पे उन्होंने बहुत अच्छा फोकस दिया है लॉ पे किया है क्रिमिनोलॉजी साइकोलॉजी फील्ड को एक्सप्लोर किया है क्योंकि ये सारे अपकमिंग फील्ड्स हैं और आने वाले सालों में आप देखेंगे कि एक बड़ा शिफ्ट होने वाला है करियर चॉइस में भी तो ये प्रोग्राम कुछ उसके लिए प्रिपेयर प्रपेयर करें बच्चों को आ, ये प्रोग्राम हम अपने बच्चों को भी दिखाते हैं और हमने अपने पेरेंट्स को भी इनवाइट किया है फिलहाल तो इतना इतनी तक ही सीमित है आ, आने वाले सालों में हम देखेंगे कि हम इसको और कितना बड़ा कर सकते हैं और आजू बाजू के स्कूल के बच्चों को भी हम इसको देखने का मौका देंगे ताकि वो बच्चे समझ जाए कि अच्छा अगर मुझे ये करना है तो मेरे मुझे क्या क्या लेना चाहिए और अगर ये नहीं हुआ तो मेरा प्लान बी और प्लान सी क्या होना चाहिए ताकि हर बच्चे को जो है एम्प्लॉयमेंट का अपॉर्चुनिटी मिल जाए और आ, हमारे देश में हमारे बच्चों की जो एबिलिटी है उसके बारे में तो क्या कहने तो आ, मुझे लगता है कि ऐसे ऑपरचुनिटीज से बच्चों को एक क्लैरिटी मिलती है कि हमें आगे जाके क्या लेना है और इससे हमारा जो अनएम्प्लॉयमेंट का पॉसिबिलिटी होता है वो भी कम हो जाता है क्योंकि इतने सारे कोर्सेज़ होते हैं न केवल दो या तीन इतने सारे फील्ड्स होते हैं उन सब पे अगर हमने थोड़ा गौर फरमाया तो हमारा काफ़ी ज़्यादा काम आसान हो जाएगा तो इसी के तहत यह प्रोग्राम हुआ है आशा है आप जब देख रहे हैं तो आपने भी बच्चों को सराहा होगा बच्चों ने बहुत अच्छा काम किया है और मैं बेहद खुश हूँ उनके काम को देखकर